पेश है रमेश प्रजापति की कविताएं। पहली कविता का शीर्षक है आदिवासी। जंगली बाशिंदों की अपनी दुनिया है, अपना आकाश, अपना जंगल, अपनी जमीन, अपनी भाषा, अपना नृत्य, अपना लोकगीत है। नदी उनके आंगन में मचलती है, पेड़ उनके मृदंग की थाप पर झूमते हैं, उनकी हंसी में कुंदरू के फूल खिलते हैं, वनस्पतियां उनके कानों में जीवन का राज खोलती है। वे अपनी सभ्यता और संस्कृति से प्रेम करते हैं, वे अपने मूल्य और दर्शन को आत्मसात करते हैं, वे अपनी परंपरा को जीते और मरते हैं। जंगल उनका आश्रय है और वे हरदम जंगल के गीत गाते हैं। जंगल उनका आश्रय है और वे हरदम जंगल के गीत गाते हैं। विकास का स्वप्न दिखाकर पूंजीवाद के दुलारे जंगल पुत्रों को बेरहमी से जल, जंगल, जमीन से बेदखल कर रहे हैं। साहूकारों की आंखों में चुभती है आदिवासी स्त्री की देह। उनके जीवन के पेड़ पर आकाश बेल सा छाए रहते हैं हमेशा, सुख दुख। बावजूद इसके पूंजीवाद की गिद्ध दृष्टि उनकी अस्मिता पर ही नहीं बल्कि वन पुत्रों की प्राकृतिक संपदा पर भी टिकी है। अपने जीवन में कोई बाहरी हस्तक्षेप कतई नहीं पसंद करते आदिवासी। कोई तोता, कोई बच्चा। तमाम कोशिशों के बावजूद चीख पड़ता है कोई मेरे एकांत में। चीर कर पेड़ की घनेरी छाया उतर आता है धरती पर धूप का टुकड़ा। कोई सूखा पत्ता तोड़ देता है रात का गहन सन्नाटा। पेड़ की पत्तियों में छिपे आम को ढूंढी लेता है कोई तोता, कोई बच्चा। मेरे शांत मन में उठती है कभी कभी कोई लहर, जब याद भरी धूप में चिड़िया की चोंच सी छूती है सकोरे का पानी। जब याद भरी धूप में चिड़िया की चोंच सी छूती है सकोरे का पानी। अगली कविता का शीर्षक है जंग। पेट और भूख के बीच रोज युद्ध लड़ता है दुखी राम। पेट और भूख के बीच रोज युद्ध लड़ता है दुखी राम। घर के कोनों में जरूरतों का अंबार खड़ा है। जीवन की चक्की में थोड़ा थोड़ा रोज पिसता है दुखी राम। चूल्हे और आग में जंग छिड़ी है, हर बार आग जीत जाती है। चूल्हे की नहीं तो पेट की आग में काठ सा जलता है दुखी राम। चूल्हे की नहीं तो पेट की आग में काठ सा जलता है दुखी राम। घर की आबोहवा बचाने की खातिर इस दंग घोटू समय में सांसों की सिम्फनी बजाता फिरता है दुखी राम। इस भूख और पेट की जंग में रोज उम्मीद से भरा सुबह सवेरे सूरज के साथ कूद जाता है दुखी राम। इस भूख और पेट की जंग में रोज उम्मीद से भरा सुबह सवेरे सूरज के साथ कूद जाता है दुखी राम। धूप दनाती। उनके हाथ में मशालें थी जो जंगली नहीं पूरी बस्ती जला देना चाहती थी। उनके पास कोठियों में पली कभी न खत्म होने वाली भूख थी जो बच्चियों के कोमल अंगों को खाकर भी नहीं होना चाहती थी शांत। उनके पास सब कुछ था पर वह नहीं था जिससे खिल उठता है एक स्त्री की उन्मुक्त हंसी से दिशाओं का मलिन चेहरा। उनके मकानों में कोई दरीचा नहीं था। उनके मकानों में कोई दरीचा नहीं था जहां से चिड़िया देख सके खुला आकाश। जीवन को जकड़े गुंबदों पर चौकन्ने बैठे हर तरफ बाज के पहरे थे। उधर धुआं ही धुआं दूर तक फैला और इस पार खिलखिला रहे हैं जीवन के मटमैले फूल। सारी हदों को तोड़कर हवा के झोंके ने उनकी सांसों में भर दी है जीवन की खुशबू। उन्होंने अपने बंदिशों से बाहर निकल खुले आकाश में फैलाते हुए बाहें
देखा कि खेतीहर मजदूर के उदास दिनों की फसल धूप दराती से काट रहा है सूरज। आज उनके बरछी भाले उन्हीं के दकियानूसी विचारों को काट रहे हैं और लाल फूलों की खुशबू से गमक रही है हवा, और लाल फूलों की खुशबू से गमक रही है हवा। और अगली कविता है कमजोर। जोड़ घटा गुणा भाग यानी तुम्हारे रिश्ते तय होते हैं गणित के नियम पर। जोड़ घटा गुणा भाग यानी तुम्हारे रिश्ते तय होते हैं गणित के नियम पर, और मेरा गणित अक्सर कमजोर रहा है दोस्त, और मेरा गणित अक्सर कमजोर रहा है दोस्त। और अंत में रमेश प्रजापति की कविता अंधेरे में पिता की हंसी। धरती से जाने वाले आकाशगंगा से झांकते हैं, अंधेरे में जुगनू सी चमकती है उनकी हंसी। धरती से जाने वाले आकाशगंगा से झांकते हैं, अंधेरे में जुगनू सी चमकती है उनकी हंसी। अनगिनत रतजगों के बाद आज तक नहीं पहचान पाया तारों के बीच चमकते पिता का चेहरा। पहचान ही कहां पाया पिता को जीते जी, समय की धूल में लिपटे उनके झुर्रीदार चेहरे का दर्द। स्कूल की फीस की खातिर गिड़गिड़ाते साहूकार के सामने दिन रात खटते बेगार में मेरे भविष्य के लिए देखते सपने। पीले दांतों वाली हंसी ढक लेती पिता के चेहरे का दुख। पीले दांतों वाली हंसी ढक लेती पिता के चेहरे का दुख, जो बिवाई फटी एड़ियों से निकलकर आज भी तीर सा चुभता है मेरे भीतर। दुख ही साथी रहा जीवन भर। धूप की चादर को ओढ़ा और बिछाया पिता ने, परंतु दूर ही रखा मुझे हर तपिश से। घड़े पर नहीं मुझ पर ही पड़ती रही थापे की चोट। खोट निकालते निकालते निढाल हो गए पिता, पका नहीं पाए मुझे दुनियादारी के आवे में। चाक की तरह घूमती पृथ्वी पर मेरे लिए इस दुनिया को समझना आज तक बना हुआ है टेढ़ी खीर। जरा सा अपनेपन के हाथों ही ठगा जाता रहा हूं। अपने निर्जन में भयावह रात में नदी किनारे बैठा पिता को पुकारता, ओ पिता। खलबली मच जाती है आकाश गंगाओं में। अपने निर्जन में भयावह रात में नदी किनारे बैठा पिता को पुकारता, ओ पिता। खलबली मच जाती है आकाश गंगाओं में। उदासी की बारिश में भीगते चांद से भीतर तक पसर जाती है नमी। नीरवता में देर तक चीखता सन्नाटा, टुकुर टुकुर हैरत से देखते टिमटिमाते तारे एक दूसरे का मुंह। आज भी दुख को छुपाकर हंस रहे होंगे पिता, तारों के बीच बैठे चुपचाप। आज भी दुख को छुपाकर हंस रहे होंगे पिता, तारों के बीच बैठे चुपचाप। क्योंकि दादी माँ बताती थी कि मरने के बाद आकाश में तारा बनकर हंसता है आदमी। क्योंकि दादी माँ बताती थी कि मरने के बाद आकाश में तारा बनकर हंसता है आदमी। शुक्रिया।